हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर नवाज। चलिए, आज का हमारा टॉपिक है कबाब चीनी। पहला, कबाब चीनी क्या होता है मालूम करना है। फिर कबाब चीनी के मेडिसिनल यूजेस, उसको कौन से अमराज में कौन सी बीमारियों में उसको इस्तेमाल किया जाता है वो देखेंगे। चलिए, अब कबाब चीनी क्या होता है देखेंगे। कबाब चीनी है तकरीबन काली मिर्च की तरह एक नबात है। काली मिर्च की तरह ही होगा, थोड़ा सा छोटा उससे, और उसमें जो है डंडी नुमा एक प्रोजेक्टिंग पार्ट रहेगा, और ये मज़े में तेज़ रहेगा और बू में भी बहुत ही तेज़ रहेगा, जैसा कि तकरीबन काली मिर्च की तरह। लेकिन काली मिर्च हर मसाले के बॉक्स में रहेगा, यानी घरों में, किचन में, लेकिन कबाब चीनी नहीं रहता है। तकरीबन काली मिर्च की तरह सेम फंक्शन है, थोड़ा सा बदल के है, और उसमें मेन फंक्शन और मेन उसका यूज़स, कैसे उसको इस्तेमाल करना है, वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो पहला, कबाब चीनी किस में इस्तेमाल किया जाता है अगर देखें तो बहुत ही सर्दी और खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है। और अब कैसे उसको इस्तेमाल करना है। उसको 5 ग्राम कबाब चीनी को 100 ml ऑफ वाटर में थोड़ा सा एक छोटा पीस मुलेठी और साथ में सौंठ का भी इस्तेमाल करें, ताकि अंदर का बलगम बाहर निकल जाए और खांसी सही हो जाए। और इसके साथ इसमें फीवर और इस तरह से एलर्जिक रिएक्शन से भी उसमें हम इस्तेमाल कर सकते हैं। फीवर के लिए कबाब चीनी 5 ग्राम, उसके साथ तुलसी और एक चुटकी टर्मरिक यानी हल्दी का भी इस्तेमाल करें, फीवर के लिए बहुत ही मुफीद है। और इस तरह से एलर्जिक राइनाइटिस के लिए और सर्दी में ख़ास तौर पर इन्फ्लेमेशन ऑफ द नेसल म्यूकोजा हो जाता है, तो उसके लिए बहुत ही ख़ास तौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला दवा है। और इस तरह से मुंह की बदबू आती है, बहुत से लोगों को मुंह में बदबू आता है, इसको मेडिकल टर्म में हैलिटोसिस कहा जाता है, यानी ख़ास तौर पर बैड ब्रीथ की वजह से हो सकता है, और यानी उसमें खाया हुआ कोई दाना दांतों के दरमियान में फंस जाता है, या बहुत दिनों उसी में रह जाने की वजह से मुंह में बदबू आती है। इसके लिए पेपरमिंट का चॉकलेट लेते हैं, वो थोड़ी देर के लिए काम करता है, फिर से मुंह की बदबू वापस हो जाता है, तो इसके लिए एक ख़ास है। तो दालचीनी और कबाब चीनी दोनों हम वज़न यानी 5-5 ग्राम ले सकते हैं, और साथ में 100 ml ऑफ वाटर में उसको जोश देकर माउथ फ्रेशनर की तरह इस्तेमाल करना है। मुंह में कुल्ली कर देना है, या तो गरगरा करके थूक देना है। पीने से भी कोई हर्ज वाली बात नहीं है, लेकिन कुल्ली कर देना बेहतर है। और इस तरह से इसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी और एंटी फंगल प्रॉपर्टी है, तो हम फंगल इन्फेक्शन के लिए बुखारों में, सर्दियों में इस्तेमाल किया जाने वाला बहुत ही ख़ास अद्विया है कबाब चीनी। शायद ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो दूसरों को शेयर करें, ताकि उन लोग भी इससे फ़ायदा उठाएं। और दूसरे वीडियो में मिलता हूँ, जब तक के लिए साइनिंग ऑफ हियर। चीयर्स, बाय बाय।